Friends, this is Vikram Prasad Baliawala in the USA or America. In this video, I have shown that water was leaking on floor whenever we try to fill refrigerator water to drink, and therefore we called the consumer company and they sent a repair service. So here you'll see that he pulled the refrigerator out and there is a copper connection from which the water comes, and then there are some white pipes behind the refrigerator that connect to the water coming out of the faucet for taking the refrigerator drinking water. So when he showed me what was happening, he indicated that there was a white pipe that connects to the main connector. It was broken. Anyway, he fixed it, he changed that pipe and then put it back. And this is just to say that you always need a warranty for home repair. It is like a life insurance you pay every month, and then if there is any problem in your home, in appliances or others, whatever covered in the agreement or contract, they will come and fix it. And we have been very happy with consumer energy home service policy. जो मेरे हिंदी स्पीकिंग भाई हैं, देखिए अमेरिका में बहुत से लोग जो हैं रेफ्रिजरेटर का पानी पीते हैं क्योंकि वो अच्छा माना जाता है या इजी होता है। तो देखिए यहाँ पीछे में जो रेफ्रिजरेटर खींचने के बाद में ये दिखाएं कि देखिए बहुत से वायर होते हैं, ट्यूबिंग होती है और इसमें कभी कभी जो है वो पाइप फट जाता है, प्लास्टिक का पाइप, और जिसकी वजह से फ्लोर पर पानी गिरेगा और जब जब आप पानी भरने का कोशिश कीजिएगा रेफ्रिजरेटर से तो उसमें लीक करेगा। तो उस वक्त में आपको ज़रूर ही कंपनी को कॉल करना चाहिए। तो हमारे यहाँ सबसे अच्छा चीज़ है कि हम लोग होम इंश्योरेंस पॉलिसी की तरह से मेंटेनेंस कॉन्ट्रैक्ट लिए हुए हैं कंज्यूमर एनर्जी से और बहुत सालों से लिए हैं और इनकी सर्विस बहुत अच्छी होती है। और जब भी कोई प्रॉब्लम होता है तो वो लोग कंपनी को भेजता है और वो लोग रिपेयर करते हैं। देखिए अगर आप ये नहीं रखिएगा होम सर्विस तो अगर कभी कोई प्रॉब्लम हो तो उसमें आपको खुद पैसा देना पड़ेगा और उसमें बहुत ज़्यादा लगता है क्योंकि ये जो मैकेनिक लोग आते हैं बहुत ज़्यादा चार्ज करते हैं। तो आपको मैं यही सजेस्ट करूँगा कि अगर आपके यहाँ भी हो इस तरह की पॉलिसी तो आप ज़रूर लीजिएगा क्योंकि इसके लेने से सिक्योरिटी है। ड्रायर हुआ, वॉशर हुआ, जो किचन की यूटेंसिल्स हैं, किचन के मशीन्स हैं, तो एयर कंडीशनर हुआ, ये बहुत से आइटम्स उसमें इंक्लूड होते हैं। तो इसके लिए बहुत अच्छा है कि आप भी अगर आपके यहाँ हो इस तरह का पॉलिसी तो आप ज़रूर लें। तो मैं यही कहूँगा कि बिना पॉलिसी के, बिना वारंटी के या बिना होम कवरेज के आप न रहें। तो प्लीज़ वॉच करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें और प्लीज़ सब्सक्राइब करें। नमस्कार।